बाकी लोग वीकेंड्स में दारू पीते हैं और पार्टी करते हैं, लेकिन मेरा शौक़ कुछ अलग है। मैं हर वीक की तरह इस वीकेंड भी एक न्यू लोकेशन पे आया, जो कि बहुत ही खूबसूरत था। बहुत ही खूबसूरत रिसॉर्ट था। हमने खूब सारे स्विमिंग किए, फॉरेस्ट वॉक किए, ट्रैकिंग किए, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल फार्म्स में गए और ढेर सारा अच्छे अच्छे फूड खाए हम। वी एन्जॉयड अ लॉट। और मेरा कोई भी ट्रिप बिना रनिंग का कैसे कंप्लीट हो सकता है? तो जी हाँ, मैंने कल 34 किलोमीटर्स भागा और मेरा ऑल टाइम पर्सनल बेस्ट को ब्रेक किया।